ये सब फिजूल है शहजादे। चंगेज और तैमूर के खून ने कभी शिकस्त नहीं देखी, लेकिन आज कंधार से तंजौर तक सारे हिंदुस्तान को मुगलिया सल्तनत में शामिल करने का ख्वाब देखने वाले बाबदौलत ये सब क्या देख रहे हैं? हमारी आंखों के सामने शिवाजी अपनी सल्तनत की तामीर कर चुका है। हमारी लाखों के फौज के सूबेदारों को शिकस्त दे करके खदेड़ दिया है उसने। ये है हमारे मामू जान मिर्जा अमीर उमरा नवाब आजम शाइस्ता खान साहब। सबसे शर्मनाक बात तो यह है शहजादे कि शिवाजी ने इनके लाल महल पर छापा मारकर इनके छक्के छुड़ा दिए। ये तो तकदीर के सिकंदर थे कि जान बच गई, सिर्फ 3 उंगलियां ही खोनी पड़ी इन्हें। यह है हमारे सिपासालार जसवंत सिंह जोधपुर महाराजा। मराठों के मार के जख्म इन्होंने छाती पर नहीं पीठ पर खाए हैं। यह है सूरत के खूबसूरत सूबेदार इनायत खां बहादुर। शिवाजी सूरत आए तो ये सूरत से दुम दबा करके भाग गए। यह है हफ्सी फौलाद खां, जिनके हथेली भी मिठाई धर के शिवाजी आगरा के कैद खाने से फरार हो गए। हमारे सारे मंसूबों को खाक में मिला दिया इस फौलाद खां ने। बेतहाशा लश्कर होने पर भी मैदान छोड़कर भागने वाले ये है हमारे कारतरफ खान, ये नामदाद खां, ये तुर्कताज खां, ये बूंदी महाराज हौसी राणा, ये रणमस्त खां, ये केसर सिंह, ये सैयद मुनव्वर खां बारहा। तमाम सारे राजपूत, बुंदेल, पठान, मुगल, तुर्क, ईरानी, बगदादी, हबशी, कजाकी, कुस्बेगी और फिरंगी फौज बंद सरदार, जिन्हें शिवाजी ने शिकस्त दी, हमारी सारी इज्जत मिट्टी में मिला दी। तौबा तौबा। क्यों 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 फतह हासिल होती है उसे? हमारी तरह फौज, गोला बारूद, तोपखाना, खजाना, हाथी घोड़े शिवाजी के पास नहीं है, फिर भी फतह हासिल होती है उसे। क्यों? मालूम है तुम्हें शहजादे, शायद तुम ये कभी समझ नहीं पाओगे। औरत, शराब, नाच गाना, शिकार, इश्क और मोहब्बत में गिरफ्तार तुम्हारे जैसे बहादुर शिवाजी को कभी समझ नहीं पाएंगे। इस शिवाजी ने मजबूत किले बनाए, अपनी फौज हौसला बढ़ाई, नए जंगी बहरी की तामीर की है उसने, लेकिन उससे भी कई ज्यादा न जीते जाने वाले मजबूत जमीर के लोग तैयार किए हैं उसने। हमने शिवाजी के सरदारों को लाखों के जागीर का लालच दिया, लेकिन उन जाबाज मराठों ने हमारे जागीर पर थूक दिया। दुनिया की हर चीज खरीद सकते हैं हम, लेकिन शिवाजी के खुददार खादिमों ने खुद को बिकने नहीं दिया। वो रुकते नहीं, वो थकते नहीं, वो झुकते नहीं और वो बिकते भी नहीं। शिवाजी खाक है, चालाक है, नमक्कुल है, बदकार है, मकरूर है, लेकिन उसका चाल चलन दूध की तरह साफ और सूरज की तरह चमकदार है। दुश्मन की भी मस्जिद, मजहबी कलाम, औरतों और फकीरों की इज्जत करता है वो। तभी तो उसकी इज्जत और शोहरत बुलंद मीनार की तरह सर उठाए आसमान को छू रही है। इसमें कोई शक नहीं, हम खुशनसीब है, हमें दुश्मन भी मिला तो शिवा जैसा। शहजादे, हुकूमत करनी है तो शिवा का चलन सीखो, हुकूमत करनी है तो शिवा का चलन सीखो, हुकूमत करनी है तो शिवा का चलन सीखो।